छुहर का पौधा, इसे सेहुड़ नाम से भी जानते हैं। ठंड के मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम और निमोनिया से बचाने में कारगर। इसके पत्ते का रस का सेवन करें और इसके पत्ते को गर्म करके बच्चे के सीने और तलवे में सेकें और 2 बूंद इसका रस गर्म करके उसको पिला दें। उतने से ही वो ठीक हो जाएगा। और जिसको खांसी ज़्यादा आ रही है, 2 पत्ते में नमक डाल के उसको मुंह में रख के चबा के चूसे, किसी भी खांसी ठीक हो जाएगी। सेहुड़ का बहुत बड़ा पौधा